بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي خلق الخلائق بقدرته فتح الأرض بمشيئته واستوى على العرش بقوته ليس له بديل ولا عديل ولا شارك ولا مشارك ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمد عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا قال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم من خاف أدلج ومن أدلج بلغ المنزل ألا إن سلعة الله الغالية ألا إن سلعة الله الجنة أو كما قال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم مطلب بھائیو دوستو بزرگو اللہ تبارک و تعالیٰ نے زندگی کو بنانے کے لیے اللہ نے اپنا مبارک دین دیا ہے اور دین کو سمجھانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کو دنیا میں محروس کیا. اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کی جو باعث دنیا میں ہے اللہ نے قرآن کریم کے طور احسان کے کہا ہے کہ میرے بندو تم پر میرا بڑا احسان ہے کہ میں نے تم کو نبی دیا. لقد من الله على المؤمنين اذ بعث فيهم رسولا کہ اللہ نے ایمان والوں پر بڑا احسان کیا ہے مومنین پر کہ تم میں اللہ تعالیٰ نے ایک پیغمبر بھیجا جو پیغمبر تمہارے سامنے قرآن کی آیتوں کی تلاوت کرتے ہیں, تمہارا تزکیہ کرتے ہیں, تمہارے دلوں کی صفائی کرتے ہیں, تمہارے سامنے کتاب و حکمت کی باتیں بتاتے ہیں, تم کو اللہ سے جوڑتے ہیں. کہ تم تو بڑی گمراہی میں تھے. وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ تم تو بڑی گمراہی میں تھے, جہنم کے کنارے پر تھے, لیکن نبی کے ذریعے نبی کو بھیج کر اللہ نے ہم پر احسان کیا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم اور قرآن. نبی پر اللہ نے قرآن کریم اتارا, اوپر دیکھو بیٹا, نبی پر اللہ نے قرآن کریم کو اتارا اور جبرائیل کی آمد نبی کے پاس 23 سال کے عرصے میں 24,000 مرتبہ ہوئی ہے. 23 سال میں قرآن اترا ہے, 40 سال میں نبوت ملی اور 23 سال میں قرآن کریم اترا. جبرائیل 24,000 مرتبہ حضور کے پاس تشریف لائے. جبرائیل ہمیشہ دحیا قلبی کی شکل میں آتے تھے. دحیا قلبی ایک مدینے کے خوبصورت صحابی ہیں, انصاری. صرف اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم جبرائیل کو صرف 2 مرتبہ اصلی حالت میں دیکھا ہے. ایک تو غار حرا میں دیکھا پہلی وحی میں, نمبر 2 معراج کے موقع پر جبرائیل کو اصلی حالت میں دیکھا. اس کے علاوہ ہمیشہ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کے پاس جبرائیل کی آمد دحیا قلبی کی شکل میں ہوئی, صحابی کی شکل میں. ایک مرتبہ مدینہ منورہ میں آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کے ساتھ صحابہ کا مجمع ہے, دحیا قلبی بیٹھے ہوئے ہیں حضور کی خدمت میں اور دحیا قلبی کی شکل میں جبرائیل آئے. تو کتنے جمع ہوئے؟ 2. تو صحابہ نے کہا یا رسول ہذا دحیا ہذا دحیا, یہ بھی دحیا یہ بھی دحیا, یہ بھی دحیا ہے یہ بھی دحیا ہے. آپ نے کہا ہذا صحابی ہذا جبرائیل, یہ میرے صحابی کو اور یہ جبرائیل ہے. اس کے بعد کبھی بھی دحیا قلبی کی موجودگی میں جبرائیل کی آمد نہیں ہوئی. تو اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم پر اللہ نے قرآن کریم نازل کیا امت کی ہدایت کے لیے. اور اللہ نے نبی کو کہا نبی ہم نے قرآن آپ پر اس لیے نازل نہیں کیا کہ آپ مشقت میں پڑھیں. توہا ما انزلنا علیک القرآن لتشقی, توہا حضور کا نام ہے. ایک روایت کے مطابق نبی جی ہم نے آپ پر قرآن کریم اس لیے نازل نہیں کیا لتشقی کہ آپ مشقت میں پڑھیں, الا تذکرۃ لمن یخشا, مطلب قرآن کریم ایک نصیحت نامہ ہے اس آدمی کے لیے جس کے دل میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی خشیت ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کا ڈر ہے اور یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے اتارا ہوا کلام ہے. تنزیلا ممن خلق الارض والسماوات العلا, وہ رحمان ہے جو عرش پر قائم ہے, اور رحمان علی العرش استوا, آسمان و زمین کی حکومت اس کے ہاتھ میں ہے,
لہو ما بالسماوات وما فی الارض وما بینہما وما تحت الثرى. زور سے بولو تو بھی جانتا ہے, آہستہ بولو تو بھی جانتا ہے. وَإِن تَجْهَرْ بِالْقَوْلِ فَإِنَّهُ يَعْلَمُ السِّرَّ وَأَخْفَى. سر بولتے عربی میں کہ تمہارے دل میں جو ارادہ آیا ہے اس ارادے کو بھی اللہ جانتا ہے. اخفا بولتے ہیں تمہارے دل میں کیا ارادہ آنے والا ہے, ابھی آیا نہیں, آنے والا ہے, اس آنے والے ارادے کو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ جانتا ہے. اس کا نام کیا ہے؟ اللہ لا الہ الا ہو لہ الاسماء الحسنی. اس کا نام اللہ ہے, اس کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کے بڑے اچھے اچھے نام ہیں. تو اللہ نے محمد عربی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم پر قرآن کریم اتار کر اور اللہ کے نبی کو بھیج کر بھائی امت پر بہت بڑا احسان کیا ہے. ہمارا حق تھا کہ ہم اس احسان کی قدر کرتے, بہت بڑا احسان ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ہے, ہم اللہ کا شکر مانیں اور اس نبی کی باتوں کی ہم قدر کریں. اب دنیا میں آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم تو نہیں ہے, لیکن اللہ کے نبی نے دنیا سے پردہ فرمانے کے بعد دو باتیں کہی تھیں. طرف تو فیق ممرئی, میں تمہارے پاس صرف دو باتیں چھوڑ کر جا رہا ہوں. لن تدلو ان تمسک تو ہوئی ہے, انہوں نے کتاب اللہ کو بدلا ہے یا اللہ کے نبی کی زندگی کو بدلا ہے, اللہ کے نبی کی سنت کو بدلا ہے اور سنت کی جگہ پر بدعت آئی ہے, دنیا میں خرافات بڑھ گئے. تو میرے بھائی ہم اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک رسول اللہ ہے, اس کے اخلاق اور کیریکٹر بتائیں گے محمد رسول اللہ ہے, اس کی عبادت اور راتوں کا لمبا قیام بتائے گا محمد رسول اللہ ہے. جب کلمہ اندر اترتا ہے, لا الہ الا اللہ جب اندر اترتا ہے تو محمد رسول اللہ ظاہر ہوتا ہے. ان کلمے والی محنت, یہ کلمہ زندگیوں میں اتارنا اور کلمے والا یقین دلوں میں اتارنا. ایک مرتبہ آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم بیٹھے ہوئے ہیں اور جبرائیل کی آمد ہوئی اور جبرائیل نے کہا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آج میں نے جہنم کو دیکھا ہے. اور جبرائیل نے جہنم کے سات طبقات گنانا شروع کیے, جہنم کے سات طبقات. جنت کے کتنے دروازے ہیں بولو؟ جنت کے آٹھ ہیں. اپنا میاں بھائی میں بڑا بدی خبر بھائی, اپنی برادری کے لوگوں کا اتنا علم نہیں ہوتا, نالج نہیں ہوتا, چونکہ ہم کتابوں کا مطالعہ نہیں کرتے, ہم اسٹڈی نہیں کرتے, ہم کتابوں کو پڑھے. جنت کے آٹھ دروازے ہیں اور جہنم کے سات دروازے. لہا سبعۃ ابواب, جہنم کے سات دروازے ہیں. تو جہنم کے دروازوں کے لیکن اسفل من النار کے منافقین, جن کی زبان پر کلمہ ہو اور دل میں کفر ہو, اللہ ان کو جہنم کے سب سے نیچے کے طبقے میں ڈالے گا. اوپر کے طبقے میں اللہ تعالیٰ مجوسیین آپ کے پجاریوں کو ڈالے گا, اس کے اوپر کے طبقے میں اللہ یہودیوں کو ڈالے گا, اس کے اوپر کے طبقے میں اللہ تعالیٰ نصارہ اور کرسچن کو ڈالے گا, اور اس کے اوپر کے طبقے میں اللہ تعالیٰ مشرکین کو ڈالے گا. یوں گناتے جب اوپر کا جہنم کا طبقہ آیا جس کا نام جہنم ہے, جبرائیل خاموش ہو گیا. تو میرے نبی کا جبرائیل بتاؤ جہنم جس طبقے کا نام ہے, ایریا ہے, اس میں کس کو ڈالا جائے گا؟ تو جبرائیل نے روتے روتے کہا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اس میں آپ کے گنہگار امت کو ڈالا جائے گا, اس میں آپ کے گنہگار امت کو ڈالا جائے گا. اور اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کو اپنی امت سے کتنا لاڈ تھا, کتنی محبت تھی, کتنا پیار تھا, کہ اللہ نے قرآن کریم میں اس کا تذکرہ کیا ہے, لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف رحیم. یہ نبی ایمان والوں کے ساتھ بڑے حریص ہیں, ایمان والوں کے ساتھ بڑے رحم کرنے والے ہیں, ایمان والوں کے ساتھ بڑے شفقت کرنے والے ہیں. دیکھو رؤوف اور رحیم, یہ صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کا نام ہے, اللہ تعالیٰ کے صفاتی نام ہے رؤوف اور رحیم. اللہ نے اپنا صفاتی نام کسی نبی کو نہیں دیا, لیکن رؤوف اور رحیم اللہ نے اپنے دو صفاتی نام محمد عربی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کو عطا فرمائے. کہ جس طرح اللہ اپنے بندوں کے ساتھ رؤوف ہے, ان اللہ رؤوف بالعباد, اس طرح محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم بھی اپنے ایمان والے امتی کے ساتھ بالمؤمنین رؤوف رحیم, کہ نبی بھی امتیوں کے ساتھ رؤوف بھی ہے اور رحیم بھی ہے. جب میرے نبی نے سنا کہ جہنم کے اوپر کے طبقے میں گنہگار امت کو ڈالا جائے گا, تو آپ روتے رہے روتے رہے روتے روتے آپ کی ہچکیاں لگ گئی اور آپ کی داڑھی حتی تبل لحیت ہو, آپ کی داڑھی تربتر ہو گئی اور آپ کو غشی ہو گئی, بے ہوش ہو گئی. جبرائیل آسمان پر چڑھ گئے, اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کو ہوش آیا اور آپ کے دل میں امت کا درد تھا کہ یار میری امت جہنم کی آگ کو کیسے برداشت کرے گی, میری امت جہنم کی آگ کے شعلوں کو کیسے برداشت کرے گی. آپ نے صحابہ سے بولنا ہی بند کر دیا,
सहाबा फरमाते हैं आप सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम का हुजरा, आपका घर मुबारक और आपका कमरा मस्जिद नबी से मिला हुआ था। आप मस्जिद से निकलते थे, नमाज पढ़ाते थे, नमाज पढ़ा के फिर घर में जाते थे, लेकिन सहाबा से बात नहीं करते थे। आप पर डिप्रेशन था, आप पर एक टेंशन था, आप पर एक गम था। अब सहाबा जो रोजाना अल्लाह के नबी से सोहबत हासिल करने वाले सहाबा, कि अल्लाह के नबी बोलते नहीं हैं, अल्लाह के नबी बात नहीं करते हैं, तो सहाबा पर मेरे पर अजीब किस्म का गम, क्यों बोलते नहीं अल्लाह के नबी, क्यों बोलते नहीं। मैं एक माँ को अपने बेटे से लाड हो और एक बेटे को माँ से मोहब्बत हो, और बेटा जब माँ से बात करे तो माँ अपना रुख फेर ले, तो बेटे के दिल पर क्या गुजरती है। वो सोचता है मेरी माँ मुझसे क्यों बात नहीं करती, मेरी माँ मुझसे क्यों बात नहीं करती। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम की मोहब्बत सहाबा के रग रग में थी, सहाबा के रग रग में थी, सहाबा के दिल में मेरे नबी की मोहब्बत थी। मैं आपको एक वाकया बताऊं, तलहा बिन बरा रजी अल्लाह तआला अन्हु सहाबी रसूल है, बचपन में हुजूर की खिदमत में आते थे और अल्लाह के नबी को बोसा देवे, कभी यहाँ युकब्बिरु अल्लाह के नबी को यहाँ बोसा देवे, कभी हाथ पर बोसा देवे, तो आपने उनका इम्तिहान लिया। तलहा अंत तुहिब्बुनी, क्या तू मुझसे मोहब्बत करता है, कि नाम या रसूल अल्लाह अना उहिब्बुक, ये अल्लाह के नबी मैं आपसे मोहब्बत करता हूँ। तो आप सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम उनके ईमान को परखा कि उनके दिल में हकीकत में मेरी मोहब्बत है, का जाओ तलहा तुम्हारी माँ हयात है, कि नाम या रसूल अल्लाह, जाओ तुम्हारी माँ का सर कलम करके आओ, तुम्हारी माँ की गर्दन जुदा करके आओ। इसी वक्त उड़ गए और निकले, आपने कहा तआल या तलहा, तलहा वापस आओ, मैं तो आपका इम्तिहान लेने आया था, मैं उम्मत को तोड़ने नहीं, मैं तो उम्मत को जोड़ने आया हूँ, कि तुम्हारे दिल में तुम्हारी माँ से ज्यादा भी मेरी मोहब्बत है। एक बार आपने फरमाया ला युमिनु अहदुकुम, तुम में से कोई इंसान मोमिन कामिल नहीं हो सकता जब तक कि उसके दिल में मेरी मोहब्बत उसकी जान से भी ज्यादा प्यारी न हो जाए। हज़रत उमर ने फरमाया या रसूल अल्लाह, मेरे दिल में आपकी मोहब्बत तो है लेकिन मेरी जान के मुकाबले में कम, मेरी जान से ज्यादा है रूह, अंदर का जीव, अंदर की जान ये ज्यादा प्यारी है, फिर आप प्यारे हैं। आपने कहा उमर तुम्हारा ईमान मुकम्मल नहीं है। फिर थोड़ी देर बाद कहा या रसूल अल्लाह, अब तो आप मेरे दिल में मेरी जान से भी ज्यादा प्यारे हैं। तो आपने कहा अल्आन या उमर, अल्आन या उमर, उमर अब तुम्हारा ईमान मुकम्मल हुआ। इतनी मोहब्बत। एक दिन तलहा दिखे नहीं मस्जिद में, तो आपने कहा अई न तलहा अब्दुल बरा, बे तलहा बिन बरा मस्जिद में दिख नहीं रहे हैं। तो सहाबा ने कहा या रसूल अल्लाह, वो बीमार हो चुके हैं, चार पाँच दिन से घर पर बिस्तर मर्ग पर मुबतला है। आप सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम ने चंद सहाबा को साथ लिया, अबू बकर सिद्दीक, उमर फारूक, मिकदाद बिन असवद, शुरह बिन हसना, जर्रा बिन अजवर, ये पांचों सहाबा को लेकर उनके घर पर पहुंचे। उनका घर मस्जिद कुबा के पास है, अल्लाह के नबी मस्जिद नबवी में रहते थे। जो लोग हज में या उमरे में गए होंगे मस्जिद कुबा देखी होगी, मस्जिद कुबा अलग है, मस्जिद नबवी अलग है। आप सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम यौम सबत, हर सनीचर के दिन माशियन और राकिबन, कभी पैदल कभी गधे पर सवार होकर अब हमेशा मस्जिद कुबा में जाकर दो रकात नमाज पढ़ते थे। मस्जिद कुबा के पास उनका मकान है, घर घर की मुलाकात होती है ना, आप उनके घर की मुलाकात में गए, और घर की मुलाकात में जाने के बाद आप सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम में जाकर देखा तो तलहा बिन बरा बेहोश थे। गशी दे गशी उनके घर वालों को जमा करके कहा मुझे लग रहा है कि तलहा बिन बरा अब दोबारा खड़े नहीं होंगे, इसी बीमारी में वो अल्लाह को प्यारे हो जाएंगे। मेरे नबी ने फरमाया लेकिन जब उनका इंतकाल हो जावे तो मुझे बुलाना, मैं उनको गुस्ल भी दूंगा, मैं उनको कफन भी पहनाऊंगा और मैं उनकी नमाज जनाजा पढ़ाऊंगा। आप सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम घर से निकल गए। थोड़ी देर के बाद तलहा बिन बरा को इफाका हुआ, होश आया तो कहा कोई आया था, कहा हुजूर आए थे, बहुत देर तक आपके पास बैठ कर गए और अल्लाह के नबी ने ये बात आपके बारे में फरमाई है कि मुझे ऐसा लगता है तलहा बिन बरा अब इस बीमारी में अल्लाह के प्यारे हो जाएंगे, और आपने ये बात फरमाई है अगर उनका इंतकाल हो जावे तो मुझे बुलाना, मैं उनको गुस्ल भी दूंगा, उनको कफन भी दूंगा, उनकी मैं नमाज जनाजा पढ़ाऊंगा। तो तलहा बिन बरा ने कहा या रसूल अल्लाह, ए मेरे घर वालों, जब अगर मेरा इंतकाल हो जावे तो अल्लाह के नबी को मत बुलाना, अल्लाह के नबी को मत बुलाना, भाई हुजूर नमाज जनाजा पढ़ावे, हुजूर गुस्ल देवे, इससे बड़ा मकाम क्या हो सकता है, इससे बड़ा इकराम क्या हो सकता है और इससे बड़ी सआदत क्या हो सकती है। तो कहा घर वालों ने कहा क्यों,
तब देखो कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम मस्जिद नबी के पास रहते हैं, मेरा मकान मस्जिद कुबा के पास है, बीच में यहूदियों का कबीला है, खुदा न खासा मेरी मौत रात के वक्त हो गई और आपने हुजूर को बुलाया और यहूदियों ने अगर मेरे नबी को जरा सी भी तकलीफ पहुंचाई तो मैं आखिरत में अल्लाह के सामने क्या मुंह को दिखाऊंगा, मुझे हुजूर के नमाज जनाजा के बगैर दफन होना तो पसंद है लेकिन मेरे आका को काटा भी चुका भी मुझे पसंद नहीं। ये सहाबा के रग रग में अल्लाह के नबी की मोहब्बत थी, अल्लाह के नबी की मोहब्बत थी। बाप सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ने आते हैं, सहाबा से बात नहीं करते, सहाबा रो रहे हैं। सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन और तमाम के तमाम सहाबा जमा हुए, वे हुजूर हमसे बात क्यों नहीं करते, अल्लाह के नबी पर कौन से गम के बादल हैं, आप पर क्या परेशानी है। सिद्दीक अकबर ने कहा मैं जा रहा हूँ, मैं हुजूर के पास जा रहा हूँ। सिद्दीक अकबर कौन? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम के रफी के गार। सिद्दीक अकबर कौन? मेरे नबी ने फरमाया मैं पूरी दुनिया के मुसलमानों का एहसान उस जमाने में सहाबा के सब का एहसान का बदला दे चुका हूँ, मैं अबू बकर के एहसान का बदला नहीं दे चुका। अबू बकर कौन? मेरे नबी ने फरमाया अगर कोई इंसान दुनिया में चलती जिंदा चलती हुई लाश को देखना चाहे तो वो कुहाफा के बेटे अबू बकर को देख ले। इतना जिंदगी में तवाजु था, इतना जिंदगी में आजिजी था। जब मेरे नबी को 40 साल की उम्र में नबुवत मिली, कितने साल में सुनना 40, आपकी नबुवत तो पहले से थी, आदम अलैहि सलाम का पुतला भी न बना था और मेरे नबी नबुवत मिल चुकी थी, लेकिन आपने नबुवत का ऐलान किया 40 साल की उम्र में। क्यों? मैं आपको दलील बताऊं कि मेरे नबी की नबुवत पहले से थी। अल्लाह फरमाते हैं कि मैंने सूरह यासीन की तिलावत मेरे दुनिया को पैदा करने के 1000 साल पहले मैंने सूरह यासीन की तिलावत फरमाई। हदीस है कि मैंने सूरह यासीन की तिलावत फरमाई इस कायनात के 1000 साल पैदा करने के पहले, इसमें अल्लाह ने क्या तिलावत की? यासीन मेरे नबी का नाम है। वल कुरआनिल हकीम इन्नका लमिनल मुरसलीन, ओ मेरे यासीन कुरान की अजमतों की कसम इन्नका तू मेरा रसूल है, तू मेरा रसूल है, तू मेरा रसूल है। तो अल्लाह के नबी की नबुवत तो कायनात के पैदा करने के पहले से थी, लेकिन आपने 40 साल की उम्र में इद्दअ नबुव्वा, आपने नबुवत का दावा किया है कि मैं अल्लाह का नबी हूं। आपने सिर्फ नबुवत का दावा किया है, बाकी आपने हर जगह दावत दी है, दावा नहीं किया जाता। आपने सिर्फ दावा नबुवत का किया है, क्योंकि नबुवत का दावा किया जाता है, बाकी अल्लाह के दीन की दावत दी जाती है। जब आपने नबुवत का ऐलान किया, आप रास्ते में जा रहे थे, सिद्दीक अकबर की मुलाकात हुई। सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला अन्हु एक मता मुल्क शाम गए, कहाँ गए? मुल्क शाम सीरिया गए, तिजारत के लिए सहाबा मुल्क शाम जाते थे। आप सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम ने तिजारत के लिए 2 सफर किए हैं, 2 टूर आपके बेरून के हुए हैं तिजारत के लाइन से मुल्क शाम के, नबुवत के पहले आपके 2 सफर हुए हैं। सिद्दीक अकबर आपसे 2 साल छोटे थे, 38 साल और आपके 40 साल फर्क था। जब सिद्दीक अकबर वहां गए मुल्क शाम तो उन्हें ख्वाब देखा, एक सपना देखा। सपना देखा तो ख्वाब की ताबीर पूछी, ताबीर किससे पूछी? वहां के राही ईसाइयों के बहुत बड़े आलिम जो इस वक्त सही मजहब पर थे अल्लाह के नबी के पहले, वो हक पर थे, उनको ताबीर पूछी। तो पूछा मसमुख आपका नाम क्या? कि इसमें अबू बकर। पूछा अय्यु शुगल तुम्हारा कारोबार क्या है? कि मैं ताजिर हूँ। मिनैन कहाँ से? कि मैं मक्कतुल मुकर्रमा से हूँ। फरमा तुम्हारे ख्वाब की ताबीर यह है कि तुम्हारी कौम में नबी पैदा होगा। क्या होगा? तुम्हारे कौम में नबी पैदा होगा। अंत तकूनु वज़ीरहु फि हयातिही व तकूनु खलीफतुहु बाद ममातिही, आप उनकी जिंदगी में उनके वजीर बनोगे और उस नबी के दुनिया से वफात होने के बाद आप उनके खलीफा बनोगे। ये नबूवत ख्वाब की ताबीर बताई। अबू बकर सिद्दीक फरमाते हैं लम युखबिर अहदन मिनन नास, मेरे ख्वाब की ताबीर किसी को नहीं बतलाई, दिल में बाकी रखी। जब आप सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम जब 40 साल में नबुवत का दावा किया, आप समझ रहे हो मेरी, और आप बाहर निकले तो सामने अबू बकर मेरे, अबू बकर ईमान कबूल कर दो मैं अल्लाह का नबी हूँ, कलमा पढ़ दो। तो सिद्दीक ने दलील मांगी, मत दलील अला मा तदई, आपके नबुवत की दलील क्या है जिसका आप दावा करते हैं?
मैं वकील हूँ, वकालत का सर्टी चाहिए, कि मैंने फिजिक्स किया तो फिजिक्स का सर्टी चाहिए, मैंने मेडिकल तो मेडिकल का सर्टी चाहिए, नबी है तो नबी का सर्टी चाहिए। मत दलील अला मा तदई, आपके नबूवत की दलील क्या है जिसका आप दावा करते हैं। तो मेरे नबी ने अगली बंदा से फरमाया, रुयल्लती रअयतहा बिश्शाम, मेरे नबूवत की दलील तेरा वो सपना है जो तूने मुल्क शाम में देखा था और तूने किसी को नहीं बताया था, तूने किसी को नहीं बताया था। बस सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह अन्हु खड़े हुए, फकाम वअतनाकहु, मेरे नबी से मुआना का किया, वकब्बल बैन अअयुनी, और अल्लाह के नबी की पेशानी पर बोसा दिया, फिर कहा या रसूल अल्लाह मेरा जान भी हाजिर है, मेरा माल भी हाजिर है, आप जहां भी मुझे सर्फ करो मैं तैयार हूं। कितने बड़े सहाबी से हुजूर की बात नहीं हो रही, मैं मकाम समझा रहा हूँ, इतने बड़े सहाबी से बात नहीं हो रही, हुजूर के पास कमरे में गए, जाकर दक्कल बाप दरवाजा खटखटाया, अंदर से आवाज नहीं आई। अबू बकर सिद्दीक वापस आए, सहाबा रो रहे हैं, फिर कहा उमर फारूक को भेजो, उमर खत्ताब गए, उन्होंने जाकर दरवाजा खटखटाया, अंदर से आवाज नहीं आई। फिर कहा किसको भेजोगे, तो कहा सलमान फारसी को भेजो, क्योंकि आपको सलमान से बड़ी मोहब्बत थी, और आपने सलमान फारसी के बारे में फरमाया, सलमान मिन्ना मिन अहलिल बैत, सलमान तो अहले बैत में से है, इस सलमान तो हमारे घर के आदमी है, जिस तरह हसन मेरा बेटा, हुसैन मेरा नवासा, अली मेरे घर के बेटे, मेरे दामाद मेरे भतीजे, इस तरह सलमान मेरे अहले बैत में से हैं। इतना बड़ा मकाम सलमान फारसी को मिला था हिजरत की बुनियाद पर, लेकिन जब वो गए दरवाजा खिटखिटाया, आपने दरवाजा नहीं खोला। फिर कहा किसको भेजेंगे, अली मुर्तजा को कहा तुम जाओ। हज़रत ने फरमाया एक मेरी एक राय है, मुझे मत भेजो, मेरी बेगम फातिमा को भेजो जो अल्लाह के नबी की बेटी है। और आप फरमाते फातिमा बिज़ाकुम मिन्नी, फातिमा तो मेरे जिगर का टुकड़ा है, जिसने मेरी बेटी फातिमा से मोहब्बत की उसने मुझसे मोहब्बत की, और जिसने मुझसे मोहब्बत की वो मेरे साथ जन्नत में दाखिल होगा। फातिमा को भेजा, फातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, आपकी प्यारी बेटी फातिमा, फातिमा फातिमा इतनी बड़ी सहाबिया है, मेरे नबी ने अपनी जिंदगी दुख में गुजारी और अपने बेटियों को जिंदगी में दुख में डाला। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मर्तबा अल्लाह के रास्ते में है, और किसी ने कहा या रसूल अल्लाह आपको पता भी है कि ना आपकी बेटी फातिमा कितने दिनों से बीमार है, फातिमा कितने दिनों से बीमार है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब वक्त पूरा हुआ, जिहाद पूरा हुआ, तो आपने एक सहाबी को साथ में लिया, और साथ में लेने के बाद उनके घर पर पहुंचे, जाकर दरवाजा खटखटाया, अंदर से आवाज आई मन फिल बाप, कौन है मेरे दरवाजे पर। तो आपने कहा बेटा फातिमा तेरे अब्बा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तेरी इयादत के लिए आए हुए हैं, तेरी इयादत के लिए आए हुए हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम जैसे ही दरवाजा खोला है मेरे भाइयों, अंदर से फातिमा ने कहा या रसूल अल्लाह क्या आपके साथ कोई और सहाबी भी है। हाँ मेरे साथ एक और सहाबी भी है। तो फरमाया अल्लाह के नबी मेरे पास तो सतर को छुपाने के लिए कपड़ा भी मौजूद नहीं। मेरे नबी की बेटी फातिमा कह रही है कि मुझे सतर को छुपाने के लिए कपड़ा भी मौजूद नहीं है। जो जन्नत की औरतों की सरदार हो, नबी की खूबसूरत बेटी हो, और नौजवान और जन्नत का फूल हो, उसके पास सतर को छुपाने का कपड़ा नहीं है। हदीस पाक में लिखा है मुस्तद अहमद की रिवायत, जब ये बात आपने सुनी है हुजूर रो पड़े, और रोते रोते आप पर गशी तारी हो गई। आपके बदन मुबारक पर दो चादरें हैं, आपने एक लुंगी की शक्ल में पहनी है और आपने ऊपर की शक्ल में पहनी है, ऊपर ऊपर कपड़ा, तो आपने ऊपर की चादर को डाला का बेटी फातिमा इससे पर्दा कर दो। थोड़ी देर के बाद आप सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम उन सहाबी को लेकर घर पे पहुंचे, भाई घर का अजीब माहौल है, हज़रत फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा टाड़ के बिस्तर पर सोई हुई है, आपने अपनी बेटी के सर पर हाथ रखा तो सर गरम था, आपने कहा बेटी क्या है। हज़रत फातिमा रो पड़ी और रोते रोते फरमाया ए मेरे प्यारे अब्बा, 7 दिन हो चुके हैं आपकी बेटी फातिमा को रोटी का टुकड़ा खाने को नहीं मिला, और बेटी फातिमा हुजूर के कंधे पर सर रखकर रो रही है, बेटे के आंखों के आंसू देखकर आपकी हिचकियां बन गई। और आपने कहा बेटी फातिमा सबर कर, वल्लज़ी बअस अबाका बिल हक़्क़ी माँ दुख्त बिन सलासती अय्याम बिन फुआकन, मेरी बेटी फातिमा उस ज़ात की कसम जिसके क़ब्र मोहम्मद अरबी की जान है, 3 दिन हो चुके हैं तेरे अब्बा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी लुकमा चखने को नहीं मिला, लेकिन मेरी बेटी फातिमा तुझे सबर करना होगा, हमारे खानदान को कुर्बानी देनी होगी,
अहले बैत को परवानी देनी होगी, बेटा तेरे सबर पर मेरे सबर पर अल्लाह ने मुझे कलमा दिया है, वो कलमा दुनिया के हर कच्चे मकान में भी जावेगा, हर पक्के मकान में भी जावेगा। मेरी बेटी फातिमा, जहाँ सूरज की किरणें जाती हैं और जहाँ रात के अंधेरे जाते हैं, तब वहां जाकर ये कलमा जाएगा और अल्लाह के दीन का नारा दुनिया में बुलंद होगा। वो फातिमा को सहाबा ने मशवरा करके भेजा, फातिमा ने जाकर दरवाजा खिटखिटाया। आप फातिमा की खिटखिटाहट को जानते थे, अब्बा दरवाजा खोलो, जब मेरे नबी ने दरवाजा खोला है, हजरत फातिमा का बयान है, मेरे अब्बा को देखा, हुजूर को देखा, आपकी रोते रोते आंखें लाल लाल हो गई है, आपके रुखसार पर आंसुओं की लड़िया है, कब्बा आपको क्या तकलीफ है? आप 3 दिन से किसी बात नहीं फरमाते कि बेटी फातिमा, जिब्राइल मेरे पास आए थे और जिब्राइल ने यूं कहा था कि जहन्नम के ऊपर के तबके में आपकी गुनहगार उम्मत को डाला जाएगा। मेरी बेटी फातिमा, मैं अल्लाह से दुआ कर रहा हूँ कि मेरी उम्मत जहन्नम की आग को कैसे बर्दाश्त कर सकेगी। मेरे भाइयों, अल्लाह के नबी ने उम्मत को मांगा है, अपनी औलाद के लिए कभी दुआ न उठाई। मेरे नबी बैठे हुए हैं, हुसैन बिन अली रजी अल्लाह तआला अन्हु, जो करबला की सरजमीन पर शहीद हुए हैं, आपके गोद में है। उम्मे सलमा के मकान में आपका कयाम है, अचानक आपके रोने की आवाज आई। उम्मे सलमा ने कहा, या रसूल, आप क्यों रो रहे हैं? लिमादा तबकी या रसूल अल्लाह, आप क्यों रो रहे हैं? मेरे नबी ने कहा, उम्मे सलमा, अभी जिब्राइल मेरे पास आकर गए हैं और जिब्राइल ने मुझे कहा है कि आपके नवासे और आपके बेटे को करबला की सरजमीन पर शहीद किया जाएगा। मुझे वो खून भी बताकर गए हैं और मुझे वो करबला की धरती की मिट्टी बताकर भी गए हैं। लेकिन मेरे भाइयों, आपने अल्लाह के सामने हाथ नहीं उठाए। अल्लाह, इस आजमाइश को तू टाल दे। अपने आप को कुर्बानी में डाला और अपने खानदान को कुर्बानी में डाला, अहले बैत को कुर्बानी में डाला कि नबी के घर का जब खून दुनिया में बहता है तो नबी का कलमा भी दुनिया में बरन हो जाता है। आप सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि की वसल्लम फरमाया, हसन हुसैन तो जन्नत के फूल है, हसन हुसैन जन्नत के नौजवानों के सरदार है, हसन हुसैन जन्नत की टहनिया है। आप कभी इधर बिठाते कभी इधर बिठाते। अरब के सरदार बच्चों से मोहब्बत नहीं करते थे और अरब के सरदार बच्चों को कभी कंधे पर नहीं बिठाते थे, आप उन दोनों को कंधे पर बिठाते थे। एक मर्तबा एक सहाबी देख गए, या रसूल अल्लाह क्या बात है, आपने किसको बिठाया है? और ये फरमा, कितनी बेहतरीन सवारी है। आपने कहा, सवारी भी तो कितने बेहतर है, सवारी भी तो मेरे बेटे हैं। आपको अपने बच्चों से बड़ी मोहब्बत थी। वही दोनों बेटे, एक को जहर दिया गया हसन बिन अली को और हुसैन बिन अली को करबला की सरजमीन पर शहीद किया गया। मेरे भाइयों, आशूरा के दिन जब 72 का काफिला जब मदीना से निकला है, उसमें 17 तो जान निसार है, हुसैन बिन अली के 6 तो भाई है, अली की दूसरी बीवी के बेटे और मुस्लिम बिन अकील के लड़के हैं, अली मुर्तजा के भाई लड़के हैं, 17 तो अहले बैत में से हैं, बाकी भाई जान निसार है। जब एक काफिला जब करबला की धरती पर पहुंचा और लड़ते, मैं मुख्तसर बता रहा हूँ क्या करना है। जब जोहर की सूरज जब ढला है और नमाज का वक्त आया तो कहा, सुहेब शिमर जिलजमशद से कहो, जोहर की नमाज का वक्त हो चुका है, हमें जोहर की नमाज पढ़ना है। शिमर ने कहा, नहीं नहीं सुहेब, हुसैन बिन अली को कह दो नमाज पढ़ने का मौका नहीं मिलेगा, हम जंग करेंगे। हुसैन बिन अली ने कहा, नमाज तो छूट नहीं सकती, 20 तो शहीद हो चुके थे, 72 में 20 तो जोहर के बदले शहीद हो चुके थे, बाकी 24 की टोलियां बनाई, आधे जंग करेंगे और आधे क्या करेंगे, नमाज पढ़ेंगे। मेरे भाइयों, जेरे खंजर भी पैगाम सुनाया हमने कि इस वक्त भी उन्होंने नमाजों को कजा नहीं किया, अल्लाह के पास जाना है। फिर वह जब जंग शुरू हुई है, सबसे पहले अली अकबर शहीद हुए, हुसैन बिन अली के बड़े बेटे उसके अब्बास आलमबरदार शहीद हुए, आखिर में हजरत हसन के बेटे कासिम इतने खूबसूरत थे, जब वो अपने खेमे से बाहर निकले लकड़ी को लेकर और हुसैन बिन अली को कहा, चचा मैं आ रहा हूँ, लेकिन कुफियों ने हसन बिन अली को भी नहीं छोड़ा। छोटे से बच्चे थे, 5-6 साल के, और तीर मारा वही खून से तरबतर हो गए और अखीर में जुमला कहा, वाह अम्मा, हाय मेरे चचा हुसैन, मैं शहीद हो रहा हूँ। हुसैन बिन अली ने अपने बेटे को हाथ में लिया और हाथ में लेने के बाद फरमाया, मेरे भतीजे, आज तेरा चचा तेरा कुछ नहीं कर सकता। यूं करके मेरे भाई खून से तरबतर हो गए। आखिर में आपके छोटे बेटे अब्दुल्ला अली असगर 2 साल का बच्चा है, खेमे से मुंह निकाला, हसन बिन अली ने कहा, मेरे पास लाओ। जब उनको उनके पास लाया गया तो यूं करके बोसा दिया, अभी बोसा ही दे रहे थे और एक कूफी इब्नुल मुवक्कित ने
जोर से यू करके तीर मारा, वो बच्चे के सीधे यहां गले में चला गया और हुसैन बिन अली का पूरा हाथ खून से तर बतर हो गया। अपने छोटे बच्चे की भी कुर्बानी दे दी। कहा या अल्लाह अगर ये आजमाइश है, हुसैन बिन अली आजमाइश को बर्दाश्त कर सकता है, अल्लाह इस कुर्बानी को कबूल फरमा दे। फिर मेरे भाई नमाज के पढ़ने के बाद असर के पहले सारों के सर नेजे पर चढ़ चुके हैं, सारों के सर नेजे पर चढ़ चुके हैं। और असर की नमाज के बाद जब खेमे में मस्तूरात थी, हुसैन बिन अली की बहन ज़ैनब, अली में जितना मलका जबान की फसाहत का था अरबी में, इतना मलिका पूरे अरब में ज़ैनब का था। जब देखा सबके सर नेजों पर चढ़े हुए हैं, छोटे बेटे अब्दुल्ला का भी सर नेजे पर चढ़ा हुआ है। जब उनके पूरे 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 खेमे को लूटा गया, औरतों को जब घरों से बाहर निकाला गया और उनके सर से दोपट्टों को उतारा गया, जब पूरा काफरा जब उबैदुल्लाह बिन ज़ियाद के घर पर जब कूफा पहुंचा है चलता चलता, इस वक्त ज़ैनब ने देखा हुसैन बिन अली का भी सर नेजे पर है, अली अकबर का सर भी नेजे पर है, अली असगर का सर भी नेजे पर है। फिर अपने नाना की याद आ गई और ये मर्सिया पड़ा है, वाह मुहम्मदा वाह मुहम्मदा, ए मेरे नाना सल्ली अलैकल इला, आप पर अल्लाह का दुरूद हो। हादा हुसैनुन बिल अरा मुजम्मिलुद दिमा मुकत्तिबुल आदा वा मुहम्मदा वा मुहम्मदा, ए मेरे नाना आज हुसैन बिन अली ने सुर्ख जोड़ा पहना है, अपने खून के ताने बाने का सुर्ख जोड़ा पहना है, और हुसैन बिन अली ने आज अपनी बूटियों का हार पहना है। ए मेरे नाना आपकी औलाद कत्ल हो चुकी है, जुर्रियतु का मुकत्तला हमारे सर से दो पट्टे निकाल चुके हैं और आपकी बेटियां कैद हो चुकी है बनातु का सबाया, ये मर्सिया पड़ा है कि कत्ल करने वाले कूफी भी हिचकियां लेकर रोने लगे। जब मेरे भाई जी पूरा का पूरा काफिला जब पहुंचा उबैदुल्लाह बिन ज़ियाद के पास, हुसैन बिन अली का सर सामने पड़ा हुआ था। इस वक्त उबैदुल्लाह बिन ज़ियाद ने उनके उनके होठों पर यूं करके छड़ियां मारी। करीब एक साबित बरज़ा बिन अस्लम ने कहा, अरे उबैदुल्लाह क्या कर रहा है, मैंने कितनी मर्तबा हुजूर को देखा है कि हुजूर सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम अपने हुसैन को होठों पर बोसा देते हुए मैंने कितनी बार देखा है। मेरे भाइयो एक करबला का खून उम्मत को ये बता रहा है, ये पैगाम है, ये मैसेज है, हम अल्लाह और अल्लाह के रसूल रहे, कुछ इज्जत के लिए हम किसी के सामने झुक नहीं सकते, हम खानदानियत के लिए किसी के सामने झुक नहीं सकते, हम सर तो कटा सकते हैं, अल्लाह के नाम पर कुर्बानी दे सकते हैं। कुरान ने यूं कहा, मिनल मुमिनीन रिजालुन सदकु मा अहदुल्लाह अलैह फमिनहुम मन कदा रहबहु वमिनहुम मन यंतजिर वमा बदलु तब्दीला, वो ईमान वाले हैं, वो मर्द है, रिजाल है, जिन्होंने अल्लाह के वादे को सच्चा करके दिखलाया और अपनी जिंदगी को अल्लाह के नाम पर लुटा दी, जवानी अल्लाह के नाम पर कुर्बान कर डाली, उनकी जवान औरतें बेवा हो गई। आखिर की बात, एक बच्चे थे ज़ैनुल आबिदीन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, मासूम बच्चे थे, बीमार थे, उनको छोड़ दिया, हमेशा रोया करते थे। किसी ने कहा ज़ैनुल आबिदीन आप जब भी देखो रोने की हालत में होते हो। फरमाया याकूब अलैहिस्सलाम का एक लड़का यूसुफ गुम हो गया और 40 साल के बाद मिल भी गया तो रोते रोते उनकी आंखें सफेद हो गई, वबियज़त अईनाहु मिनल हुज़्न फहुव कज़ीम, मेरा पूरा खानदान मेरे सामने ज़बह हो गया। तो मैं कैसे हंस सकता हूँ। मेरे बाबे मुहर्रमुल हराम का महीना चल रहा है, नया साल है, आज सब इरादा अपनी जिंदगी का बदले, ये सहाबा की कुर्बानियां उम्मत को बतला कर गई है, हम जीना भी अल्लाह के लिए है, मौत भी अल्लाह के लिए है, खुशी भी अल्लाह के लिए है, गम भी अल्लाह के लिए है, हम किसी के सामने हक के अलावा झुक नहीं सकते, हक के खातिर जब मौका आया जान भी दे सकते हैं, माल भी दे सकते हैं, उसके लिए मौका अल्लाह ने हमें दिया है, अपनी जिंदगियों को कुर्बानी पर लगाने तक हम अल्लाह के रास्ते में निकले। ईसा फरमाते थे ये काम चालाकियों का नहीं है, ये काम तो कुर्बानियों का है, ये काम जान खपाने का नहीं है, ये काम तो जान लगाने का है। भाई सहाबा की लाशें भी अल्लाह के रास्ते में चली है। हमारा काम सहाबा के तरीके पर हो और हमारे जज्बे सहाबा के जज्बे की तरह हो। बस मौला साहब फरमाते थे भी एक बात चाहता हूँ, मैं दो बातें चाहता हूँ, एक बात मैं चाहता हूँ हमारी जमाते करिया व करिया, गांव दर गांव, शहर दर शहर, मुल्क दर मुल्क, हमारी जमाते मजनून की तरह उम्मत में घूम रही हो। और मैं एक बात चाहता हूँ हर मुसलमान की तमन्ना हो, मेरा काम तो अल्लाह के रास्ते में जान को खपाना है।
कहो इंशाल्लाह। इसे मेरे बाद जब भी अल्लाह के दिन का मौका आवे अपनी जवानी को अपनी बुढ़ापा को अल्लाह के रास्ते में लगाना है। इसे मेरे बाद से माशाल्लाह जमात जब शुरू हो चुकी है, अब देखो कल क्या मशवरा होता है, अब तीन ही जमात अल्लाह के रास्ते में जाएगी। बताओ साथी कौन कौन तीन दिन में तैयार है, गिरा दे करो साथी, तीन दिन में कौन कौन तैयार है? जमातें गाँव में जाएगी इंशाल्लाह, बताओ तीन दिन में कौन कौन तैयार है? करो इरादा इंशाल्लाह कि हम तीन दिन में तैयार, घबराते क्यों हो? हम अल्लाह के रास्ते में तीन दिन में तैयार है। अगर हमारा इज्तिमा इंशाल्लाह जनवरी का होगा, हम अल्लाह से अच्छा गुमान रखे। मौलाना उस्मान साहब ने कहा बिलवर में हमारा इज्तिमा दिसंबर में होगा, वहाँ दिसंबर में इज्तिमा होता है। हम अल्लाह से अच्छा गुमान करें, हालात तो आने वाली चीज़ है, हालात आते हैं तरबियत के लिए और मदद आती है तसल्ली के लिए। हम उसने जन के साथ अल्लाह से उम्मीद करें, अल्लाह इज्तिमा कराएगा और हमारी जमात इंशाल्लाह अल्लाह के रास्ते में इज्तिमा से चाचा मुल्की चिल्ले की जमातें निकलेगी, ठीक है इंशाल्लाह। उसके लिए मेहनत भी करें, कोशिश भी करें और मेरे उसके साथ साथ हम कुरान करीम की तिलावत है, हमारा मशवरा है और हमारा गश्त है और रोजाना हमारी तस्बीहात की पाबंदी है, माँ बाप की खिदमत है, ये सारे काम इंशाल्लाह करते रहेंगे। पर जिंदगी मौत का भरोसा नहीं है मेरे भाइयों, उठती जवानियां मत देखो, उठते जनाजे देखो, शादी की बारात मत देखो, मौत के मातम देखो। किन औरतों को पता था हमारा जवान शोहर कब्र के हवाले हो जाएगा, किन बच्चों को पता था हमारा जवान बाप हमसे रूठ जाएगा। दुनिया के हालात हमें बताते हैं मौत की कोई गारंटी नहीं है, इसे अभी से मौत की तैयारी करो, हमें आगे का पता नहीं कल क्या होगा। भाइयों जवानी गुजर जाएगी, असल तो कब्र की जिंदगी है। हम नेता में जाते हैं, हमें पता है कितने वहां सोए हुए हमारे कब्रिस्तान में, किसको फातिहा पढ़ने की तौफीक होती है। हमारे जाने के बाद हमें भाई कौन याद करेगा? ये दुनिया तो आनी फानी चीज है, दुनिया तो धोखेबाज है। फौजे बिन आजाद फरमाते थे दुनिया में दाखिल होना तो बहुत आसान है मगर इससे निकलना बहुत मुश्किल है। इंसान आसानी से दाखिल हो जाता है मगर वक्त पर नमाज की पाबंदी होती है, कश्किल की पाबंदी होती है। इसे इंशाल्लाह अपनी जिंदगी को हम सही बनाएंगे तो इंशाल्लाह जब भी अल्लाह के दिन का तकाज़ा है हम अल्लाह के रास्ते में निकलेंगे। अल्लाह हम तमाम को मल करने की तौफीक अता फरमाए। सुभान अल्लाह व हमदुलिल्लाह व लाइला इलाहा इल्लल्लाह।